Assalamualaikum everyone. Hope you all guys are doing good. आप लोग जहाँ पे भी होंगे खैरियत से होंगे, खुश होंगे। आज काफ़ी टाइम के बाद मैं व्लॉग बना रहा हूँ क्योंकि बीच में मेरे असाइनमेंट्स चल रहे थे, तो अभी मैं उनसे फ्री हुआ हूँ। तो कोशिश करूँगा कि वीक में 1 से 2 व्लॉग डालूँ मैं। ये बड़ी अच्छी बात कही आप। खैर एनीवेज आज संडे का दिन है और अभी टाइम हो रहा है शाम के 4 बज रहे हैं। अभी हम चिरपी बर्ड्स पार्क जा रहे हैं जो कि बहरिया टाउन में लोकेटेड है। तो आइए चलते हैं। तो फाइनली गाइस हम पहुंच चुके हैं चिरपी बर्ड्स पार्क। आप पीछे देख सकते हैं। अभी आपको अंदर जाकर दिखाते हैं। ये आप लोग देख सकते हैं बाहर से। अभी हम टिकट्स ले रहे हैं, फिर आपसे अंदर जाकर मिलते हैं। अभी हम लोग अंदर जा रहे हैं। ओह हो माशाल्लाह। आप लोग देख सकते हैं ये अमेज़ॉन भी बैठे हैं। ये आप देख सकते हैं ये रेड लोरी है। और बाकी ये हमारे वाली है लोरी। Hello. Hello. Feeling good, Mike? Hello. Hello. You good one. You good one, Mike. You're a good boy. You're a good boy. ये आपको और आगे लेके चलते हैं, दिखाते हैं। ये आप देख सकते हैं ये ब्लैक कैप लोरी भी है इनके पास। और ये था रेनबो लोरी। ये भी ब्लैक कैप लोरी है। ये ग्रे पैरेट है। ये स्विंसन लोरी। और ये मोलोकन काकाटू है। देख सकते हैं ये मोलोकन काकाटू। ये भी हमारे पास था। ये सबसे मेरा फेवरेट पैरेट है। बहुत अच्छा होता है। इसकी नेचर भी बहुत अच्छी है। आप लोग देख सकते हैं सोवेनियर भी हैं। ये भी हमारे पास थे पहले। सोवेनियर शॉप है इनकी। तो आपको एक और चीज़ दिखाते हैं। ये मकाओ के बच्चे हैं, ब्लू एंड गोल्ड मकाओ के। ये अब यहाँ का ये लोरी बैठी हुई है। बाकी ये माहौल एक और पहाड़ी बैठा था। 2 hours later. अभी हम यहाँ से जा रहे हैं फाइनली। यहाँ हमें बहुत मज़ा आया। इट्स सच एन अमेजिंग प्लेस। जिसको बर्ड्स का शौक़ है और अगर रिलैक्स किसी को होना है तो यहाँ पे आ जाए। बहुत अच्छी जगह है ये। और अभी हम खाना खाने जा रहे हैं तो वो भी आपको दिखा दें। वाह जी वाह।
few minutes later. तो हम खाना खाना आ चुके हैं मंदी हाउस, आपको दिखाते हैं। ये हाईवे पे जो खुला नया मंदी हाउस, अभी आ गए खाना खाने, आपको अंदर लेके चलते हैं। A few moments later. चिकन मछली 1 पर्सन और एक स्पाइसी चिकन कश्मीरी एक और मटन मसाई कबाब एक 4 ग्लेशियर और एक पेप्सी। ये है मटन मसाला, ये स्पाइसी चिकन मिश्री, ये चिकन मदवी और ये कुंजाई कबाब। हमारा खाना आ चुका है, हमारा मिंट लेमनेड भी आ चुका है, मिंट लेमन ग्लेशियर। A few moments later. कुनाफा आ चुका है, देख सकते हैं आप लोग। सो फाइनली हम घर आ चुके हैं और आज का व्लॉग यहीं एंड करते हैं। अगर आप लोगों को ये वाला व्लॉग पसंद आया हो तो लाइक, शेयर, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। फिर मिलते हैं एक अगले व्लॉग में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।